हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बनाएंगे चिकन कीमा। तो देखिए इसमें हम क्या कि ये आधा केजी चिकन है, ये मसाला है, आधी चम्मच काली मिर्च, 2 टुकड़ा दालचीनी, 1 चम्मच जीरा, 2 छोटी इलायची, 1 टुकड़ा जायफल, 4 लौंग, 1 बड़ी इलायची, 4 तेज़पत्ता, 5 सूखा मिर्च, 1 खड़ा लहसुन, 2 टुकड़ा अदरक, ये मटर है, 1 कटा हुआ प्याज, ये तेल है। अब हम इसको बनाएंगे। देखिए अब ये भगोना गरम हो गया। अब इसमें हम तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया, प्याज डालेंगे। देखिए प्याज भूरा हो गया है। अब इसमें हम मसाला का पेस्ट डालेंगे। तेज़पत्ता डाल देंगे। मटर डाल देंगे। इसमें ये साथ से नमक डालेंगे। हम चिकन डाल देंगे। इसको हम ढक देंगे पकने के लिए। इसको 15 मिनट तक पकाना है। जब तक पानी न सूख जाए तब तक ये तैयार नहीं। पानी नहीं डालना है, इसी पानी में इसको पकाना है। ये देखिए अब तैयार हो गया है। अब इसको हम निकालेंगे। इसको हम 20 मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए हमारा चिकन कीमा तैयार हो गया। इस ऊपर से हम थोड़ा धनिया का पत्ता डाल दे रहे हैं। 20 मिनट में आपका चिकन कीमा तैयार हो गया है। आप इसको ज़रूर बनाएं और इसको लाइक करें।